Now let's discuss about electrolytic conductance. What is electrolytic conductance? Electrolytic conductance का मतलब है, conductance का मतलब है inverse of resistance. Agreed? So पहले हमें resistance को find करना पड़ेगा और inverse of resistance से हमें मिलेगा conductance. It's as simple as this. तो हम ये बोल सकते हैं that according to Ohm's law, resistance of a uniform conductor is directly proportional to the length of the conductor, and resistance is inversely proportional to the area of cross section. Right? So we can write resistance is proportional to length and inversely proportional to area, or I can write resistance is equal to rho into L upon A. What is rho here? Rho we are giving as a simple proportionality constant. Earlier it used to be called a specific resistance. But now it is called as resistivity. Okay, so that's resistance. What is resistivity? How to find the resistivity? So the simple idea is, we can write resistivity is equal to R into area of cross section upon length, right? So that's equal to, if area of cross section is 1 meter square, right, and length of the conductor is 1 meter, then whatever the resistance observed, that will be called as resistivity. So for example, ye a cubic conductor hai, is a cubic conductor mein jo iska edge length hai wo 1 meter hai. ठीक है, सो वी कैन से इसका जो एज लेंथ है वो 1 मीटर है. दिस इज 1 मीटर, दिस इज 1 मीटर एंड दिस इज 1 मीटर. तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना हो गया? 1 मीटर स्क्वायर. और डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन मतलब टोटल लेंथ ऑफ द कंडक्टर कितना हो गया? 1 मीटर. तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इज 1 मीटर स्क्वायर एंड लेंथ ऑफ द कंडक्टर इज 1 मीटर, राइट? सो वी कैन राइट ऑब्जर्व्ड रेजिस्टेंस विल बी इक्वल टू रेजिस्टिविटी रो. वी कैन राइट द स्टेटमेंट हियर दैट रेजिस्टिविटी रो इज अ रेजिस्टेंस. Resistivity rho is the resistance observed for a conductor of unit length 1 meter or 1 centimeter. Accordingly, the units will change, but it should be unit length and having cross section area 1 centimeter square. ठीक है, so that's called as the resistivity. Okay, so we have defined the resistance, we have calculated the resistance, we have calculated the resistivity. Now conductance,
सबसे सिंपल वर्ड्स में अगर हम कंडक्टेंस को डिफाइन करेंगे तो नंबर वन वी कैन से ईज ऑफ फ्लो ऑफ करंट. ईज ऑफ फ्लो ऑफ करंट इज कॉल्ड कंडक्टेंस. एंड सेकेंड वी कैन से इनवर्स ऑफ रेजिस्टेंस is called conductance. It is represented by G. Okay. So G is equal to 1 by R. Equation 1. From Ohm's law, R is equal to resistivity into length upon cross section area. That's equation 2. So, from equation 1 and 2, we can simply write G is equal to 1 upon rho into A upon L. Now, 1 upon rho, inverse of resistivity is represented by you may say it is a K, but it's actually not K. It is a Greek alphabet, kappa. And this is called as, actually a K hai ek tarah se, but Greek alphabet hai, toh thoda sa lines ko bend kar do. This. Right? So that's kappa. That's called conductivity K. K is called specific conductance. K को हम क्या बोलेंगे? Specific conductance. लेकिन IUPAC ने कहा कि इसको specific conductance की जगह हम more frequently use करेंगे as a conductivity. Conductivity. So, कंडक्टिविटी के लिए हम लिख सकते हैं G इज इक्वल टू कंडक्टिविटी इंटू A अपॉन L. नाउ अंडरस्टैंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. जब आप इलेक्ट्रोलाइट लोगे, मोल्टन सोडियम क्लोराइड लोगे या एक्वियस सोडियम क्लोराइड लोगे या एक्वियस पोटेशियम क्लोराइड लोगे, तो हाउ विल यू टेक इट? कैन नॉट बी टेकन लाइक अ वायर. ये तो सॉलिड तो है नहीं, ये तो सॉल्यूशन है, ये तो लिक्विड है, मोल्टन स्टेट है. देन हाउ वुड यू मेजर इट्स रेजिस्टेंस और इट्स कंडक्टेंस और एनीथिंग? फॉर दैट इट इज रिक्वायर्ड दैट वी टेक इट इन अ इलेक्ट्रोलाइटिक सेल. राइट? जब हम इसको किसी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में लेते हैं, so it is to be taken in a electrolytic cell like this. जैसे यहां पे आपको दिख रहा है, this is one electrode, platinum electrode. It is a sealed at one terminal. This is another electrode which is sealed at another terminal. This is the place where you can add or remove the electrolyte. And then there are the wires connected to it through which it can connect to the external circuit. Or the arrangement can be slightly different like this. Okay? Now ये हम बोलते हैं कि ये जो प्लैटिनम के इलेक्ट्रोड्स हैं, इनका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है 1 cm². एरिया ऑफ इलेक्ट्रोड, सरफेस एरिया ऑफ इलेक्ट्रोड कितना है? 1 cm². और लेट्स से इनके बीच का जो डिस्टेंस है, दैट्स 1 cm. L is equal to 1 cm. तो दो इलेक्ट्रोड्स के बीच का जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है हमारे पास, ये जो डिस्टेंस है दोनों इलेक्ट्रोड के बीच में वो 1 cm है, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोड इज 1 cm². तो क्या हो जाएगा? G इज इक्वल टू
अगर कंडीशन ऐसा है कि प्लैटिनम इलेक्ट्रोड्स के बीच में डिस्टेंस 1 सेंटीमीटर है और उनका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन 1 सेंटीमीटर स्क्वायर है, देन वॉट एवर द कंडक्टेंस इज बींग ऑब्जर्व दैट विल बी कॉल्ड एज कंडक्टिविटी के। तो हम कंडक्टिविटी के को कैसे डिफाइन करेंगे? कंडक्टिविटी K, or rather I should call it as a kappa, conductivity is equal to observed conductance of electrolyte placed between two electrodes having cross section area 1 centimeter square and separated by 1 centimeter distance. अब सिंपल लॉजिक समझो आप ध्यान से। ये एक इलेक्ट्रोड है, ठीक है, दिस इज वन इलेक्ट्रोड और दिस इज अदर इलेक्ट्रोड, और ये जो दोनों इलेक्ट्रोड्स हैं लेट्स से ये 1 सेंटीमीटर, ये 1 सेंटीमीटर और ये 1 सेंटीमीटर, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना हो जाएगा? 1 सेंटीमीटर। ओके, तो ये एक प्लैटिनम इलेक्ट्रोड है, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है 1 सेंटीमीटर। और ये जो दोनों इलेक्ट्रोड्स हैं इनके बीच का जो डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन है डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन भी है 1 सेंटीमीटर और इनका जो एज लेंथ है दिस इज ऑल्सो 1 सेंटीमीटर। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना हो जाएगा? 1 सेंटीमीटर स्क्वायर और डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन कितना हो जाएगा? 1 सेंटीमीटर। अब इसके बीच में जो इलेक्ट्रोलाइट है उसका जो भी हम कंडक्टेंस ऑब्जर्व करेंगे उस ऑब्जर्व्ड कंडक्टेंस को हम बोलेंगे कंडक्टिविटी। क्लियर? अंडरस्टूड? दूसरी बात समझो, अब यहां पे अगर मैं इसका वॉल्यूम निकालता हूं, ठीक है, तो वो कितना आएगा? 1 सेंटीमीटर क्यूब। डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन 1 सेंटीमीटर, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन 1 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा? 1 सेंटीमीटर क्यूब। अंडरस्टूड? क्लियर? तो इसका मतलब इसके बीच में जो इलेक्ट्रोलाइट है उसका वॉल्यूम हो गया यूनिट वॉल्यूम। वी कैन से कंडक्टिविटी के इज ऑब्जर्व्ड कंडक्टेंस ऑफ यूनिट वॉल्यूम ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, राइट? जैसे सीजीएस में लेंगे तो 1 सेंटीमीटर क्यूब यानी 1 ml इलेक्ट्रोलाइट का कंडक्टेंस, एमकेएस में लेंगे तो 1 मीटर क्यूब यानी 1000 लीटर इलेक्ट्रोलाइट का कंडक्टेंस, राइट? तो सीजीएस में क्या हो जाएगा? वन सेंटीमीटर क्यूब इज द यूनिट वॉल्यूम, इसका मतलब 1 ml। ओके, और एमकेएस में क्या हो जाएगा?
1 मीटर क्यूब का मतलब 1000 लीटर। यहां पे जो कंडक्टिविटी क्या आएगा वो आएगा सीमेंस पर सेंटीमीटर, और यहां पे आएगा सीमेंस पर मीटर। ओके, तो सीमेंस पर सेंटीमीटर में अगर रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो हम कहेंगे कंडक्टेंस ऑफ 1 ml सॉल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। और सीमेंस पर मीटर में रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो हम कहेंगे कंडक्टेंस ऑफ 1000 लीटर सॉल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। सी, ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है आपके लिए कि कंडक्टिविटी के का वैल्यू जो होता है, इसमें हमने वॉल्यूम को कन्फाइंड कर दिया है, हमने बोल दिया यूनिट वॉल्यूम ही लेना है। अगर आप सीजीएस यूज कर रहे हो, अगर आप कंडक्टिविटी को सीमेंस पर सेंटीमीटर में यूज कर रहे हो, तो के की वैल्यू क्या होगी? तो के की वैल्यू होगी 1 ml इलेक्ट्रोलाइट जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, जितना भी ईज ऑफ कंडक्टेंस, इनवर्स ऑफ रेजिस्टेंस होगा उसका, जो भी कंडक्टेंस होगा उसको बोलेंगे कंडक्टिविटी के। लेकिन अगर आप सीमेंस पर मीटर में रिप्रेजेंट कर रहे हो तो फिर 1000 लीटर इलेक्ट्रोलाइट का जो भी कंडक्टेंस होगा, 1000 लीटर इलेक्ट्रोलाइट्स का, क्योंकि मीटर क्यूब में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सीमेंस पर मीटर में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, 1000 लीटर यानी 1 मीटर क्यूब इलेक्ट्रोलाइट का जो भी कंडक्टेंस होगा उसको बोलेंगे कंडक्टिविटी के। अब एक बात बहुत ध्यान से सुनना, सपोज मैं कंडक्टिविटी मेंशन कर रहा हूं सीमेंस पर मीटर में, मैंने 1000 लीटर इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन लिया है, उसका टोटल वॉल्यूम 1000 लीटर, लेट्स से 1000 लीटर वाटर लिया और उसमें 1 ग्राम सोडियम क्लोराइड डाल दिया। कितना डाल दिया? 1 ग्राम सोडियम, ठीक है। सेकेंड एक्सपेरिमेंट में मैंने क्या किया, अगेन आई हैव टेकन 1000 लीटर वाटर और उसमें मैंने 10 ग्राम या 100 ग्राम सोडियम क्लोराइड डाल दिया। क्या दोनों केसेस में कंडक्टेंस सेम होगा? क्या दोनों केसेस में वॉल्यूम सेम है? यस। क्या यूनिट वॉल्यूम है? यस, 1 मीटर क्यूब। तो दोनों केस में ऑब्जर्व होने वाली कंडक्टेंस को क्या बोलेंगे? कंडक्टिविटी। क्या वो कंडक्टिविटी सेम होगी? नहीं, क्योंकि वॉल्यूम तो सेम है लेकिन कॉन्सेंट्रेशन सेम नहीं है। सोडियम क्लोराइड एक जगह पे 1 ग्राम है, दूसरी जगह पे 100 ग्राम है, ठीक है। तो हमेशा याद रखना, कंडक्टिविटी के इज नॉट अ कॉन्स्टेंट फॉर अ सब्सटेंस, इट वेरीज विद अ कॉन्सेंट्रेशन, इट वेरीज विद द टेम्परेचर ऑल्सो। सोडियम क्लोराइड का कंडक्टिविटी कितना होगा ये एक रॉन्ग क्वेश्चन है, क्योंकि मैंने आपको ये नहीं बताया कि उसकी कॉन्सेंट्रेशन कितनी है। मैंने तो आपको ये बताया कि 1000 लीटर सॉल्यूशन है सोडियम क्लोराइड का, 1000 लीटर सॉल्यूशन है सोडियम क्लोराइड का, मैंने ये नहीं बताया कि उसमें सोडियम क्लोराइड कितना है। एक्चुअली माय क्वेश्चन शुड हैव बीन व्हाट इज द कंडक्टिविटी ऑफ 0.1 मोलर सोडियम क्लोराइड। अब कॉन्सेंट्रेशन फिक्स हो गई, 0.1 मोल पर लीटर, 0.1 मोल पर लीटर। अभी भी क्वेश्चन में मिस्टेक है, टेम्परेचर नहीं बताया। जब मैं कंडक्टिविटी को डिफाइन करूंगा या कंडक्टिविटी की वैल्यू, इफ आई एम आस्किंग, आई हैव टू टेल यू द कॉन्सेंट्रेशन एज वेल एज टेम्परेचर। आई हैव टू टेल यू वॉट इज द कंडक्टिविटी के ऑफ
0.1 मोलर सोडियम क्लोराइड एट 298 केल्विन टेम्परेचर। समझ में आया? तो कंडक्टिविटी के क्या होता है, 1000 लीटर सॉल्यूशन का जो भी रेजिस्टेंस आएगा उसको इन्वर्स कर, 1000 लीटर सॉल्यूशन का जो भी रेजिस्टेंस आएगा उसके इन्वर्स को क्या बोलेंगे, कंडक्टेंस। और जो कंडक्टेंस ऑब्जर्व होगी 1000 लीटर के लिए उसको हम कहेंगे कंडक्टिविटी के, ठीक है। और ये कॉन्सेंट्रेशन पे वैरी करेगी, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट पे वैरी करेगी। सोडियम क्लोराइड का कंडक्टिविटी अलग होगा, पोटेशियम क्लोराइड का अलग होगा। सोडियम क्लोराइड 0.1 मोलर, सोडियम क्लोराइड 0.01 मोलर, सोडियम क्लोराइड 1 मोलर 0.1, 0.01, 1, कॉन्सेंट्रेशन जैसे ही सोडियम क्लोराइड का चेंज करोगे कंडक्टिविटी के का वैल्यू चेंज हो जाएगा, और जब टेम्परेचर चेंज करोगे तब भी कंडक्टिविटी के का वैल्यू चेंज हो जाएगा, ठीक है। क्लियर? कंडक्टिविटी के क्या होती है पहले दिमाग में अच्छे से फिट कर लो, क्योंकि इसके बेसिस पे अभी हमें आगे के बहुत सारे टॉपिक डिस्कस करने हैं, जैसे मोलर कंडक्टेंस, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, इफेक्ट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन ऑन कंडक्टेंस। ये सब कुछ डिपेंड करने के लिए एक लाइन आपके दिमाग में फिट बैठ जानी चाहिए। यूनिट वॉल्यूम के कंडक्टेंस को कंडक्टिविटी बोलते हैं, यूनिट वॉल्यूम के कंडक्टेंस को कंडक्टिविटी बोलते हैं, राइट। यूनिट वॉल्यूम लाइक 1 cm³ और लाइक 1 m³, उसका जो भी कंडक्टेंस आएगा, राइट, हमने वॉल्यूम फिक्स किया है, अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट वेरी कर सकते हैं, इसलिए के की वैल्यू कॉन्सेंट्रेशन पे भी डिपेंड करेगी, ठीक है। सो वी कैन राइट G इज इक्वल टू कंडक्टिविटी K इंटू A अपॉन L, दैट्स व्हाट वी हैव डिराइव्ड। So conductivity K is equal to G into L upon A, cross multiply कर दिया, ठीक है। G क्या है? Observed conductance, G क्या है? Observed conductance। L upon A क्या है? सेल कॉन्स्टेंट, वी डोंट वॉन्ट टू कीप टू मैनी वेरिएबल्स, लेंथ भी चेंज हो रहा है, एरिया भी चेंज हो रहा है, कॉन्सेंट्रेशन भी चेंज हो रहा है, तो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा हमारे लिए पैरामीटर्स को डिसाइड करना। तो हमने क्या किया, इलेक्ट्रोड्स को सील कर दिया। अब अगर आप इलेक्ट्रोड को सील कर दोगे तो उनके बीच का डिस्टेंस तो कॉन्स्टेंट हो जाएगा, और इलेक्ट्रोड सील हो गए तो जो भी उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो भी कांस्टेंट हो जाएगा। अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कांस्टेंट है, अगर डिस्टेंस बिटवीन इलेक्ट्रोड कांस्टेंट है, तो दोनों का रेशियो भी कांस्टेंट होगा। तो एल अपॉन ए को हम क्या बोल देते हैं, सेल कांस्टेंट। इट इज प्रिंटेड ओवर द सेल, जो भी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल हम यूज करते हैं उस सेल के ऊपर L अपॉन A यानी सेल कॉन्स्टेंट का वैल्यू ऑलरेडी प्रिंटेड होता है, ठीक है। और G ये हमें एक्सपेरिमेंट से फाइंड करना पड़ता है, तो हम किसी भी सब्सटेंस का कंडक्टिविटी K का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। कंडक्टिविटी K वैल्यू कैन बी कैलकुलेटेड इफ यू नो द सेल कॉन्स्टेंट एंड इफ यू नो द ऑब्जर्व कंडक्टेंस, ठीक है। तो लेट्स टॉक अबाउट determination of conductivity K. Determination of conductivity K is called as the conductance. Sorry, determination of conductivity K is done by using the conductance as well as cell constant. ठीक है, तो conductivity K is equal to
ऑब्जर्व्ड कंडक्टेंस इनटू एल अपॉन ए, इसको बोलेंगे ऑब्जर्व्ड कंडक्टेंस इनटू सेल कांस्टेंट। अब ऑब्जर्व्ड कंडक्टेंस कितना होगा? ऑब्जर्व्ड कंडक्टेंस होगा इनवर्स ऑफ रेजिस्टेंस। ऑब्जर्व्ड कंडक्टेंस क्या होगा? इनवर्स ऑफ रेजिस्टेंस इनटू सेल कांस्टेंट। सेल कांस्टेंट को रिप्रेजेंट करते हैं जी एस्टेरिक से। ठीक है, नाउ सबसे पहले तो मुझे जो भी सेल यूज कर रहा हूं उसका सेल कांस्टेंट फाइंड करना पड़ेगा। तो स्टेप वन, डिटरमिनेशन ऑफ सेल कांस्टेंट। राइट, तो सेल कांस्टेंट का डिटरमिनेशन करने के लिए या उसका रेजिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास दो प्रॉब्लम्स हैं। प्रॉब्लम नंबर वन, देखो आप रेजिस्टेंस कैसे फाइंड करोगे? ऑब्वियसली रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए आप व्हीटस्टोन ब्रिज यूज करोगे। जब आप व्हीटस्टोन ब्रिज यूज करोगे तो इलेक्ट्रोलाइट को, सॉल्यूशन को, एक्वियस पोटेशियम क्लोराइड को डायरेक्टली तो व्हीटस्टोन ब्रिज से कनेक्ट नहीं कर सकते। उसके लिए तो हमने यूज कर लिया कंडक्टिविटी सेल। ठीक है, एक प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। दूसरी प्रॉब्लम यह है कि करंट और रेजिस्टेंस बहुत वैरी करेगा। करंट और रेजिस्टेंस क्यों वैरी करेगा? क्योंकि जैसे जैसे आप उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास करोगे, इलेक्ट्रोलिसिस होगा। इलेक्ट्रोलिसिस होगा तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयन्स विल चेंज। इफ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयन्स मतलब नंबर ऑफ आयन्स विल चेंज। नंबर ऑफ आयन्स चेंज हो जाएंगे तो उसका रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा, उसका कंडक्टेंस चेंज हो जाएगा, वो कॉन्स्टेंट रह ही नहीं सकता। आप फाइंड कैसे करोगे? आप फाइंड क्या करोगे? क्योंकि अगर आप 5 मिनट तक फाइंड कर रहे हो तो हर थोड़ी देर में उसका रेजिस्टेंस चेंज हो रहा है क्योंकि नंबर ऑफ आयन्स चेंज हो रहे हैं। दोनों प्रॉब्लम्स का हमने सॉल्यूशन किया। फर्स्ट प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किया, वी आर यूजिंग द कंडक्टिविटी सेल, राइट? दिस टाइप ऑफ सेल वी आर यूजिंग, इस तरह के सेल यूज करेंगे सो दैट इस वायर को हम व्हीटस्टोन ब्रिज से कनेक्ट कर पाएंगे। सेकेंड थिंग व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू नॉट वी विल वी कैन नॉट यूज डीसी करंट, वी विल यूज एसी करंट, राइट? तो एसी करंट का ऐसा ऑसिलेटर यूज करेंगे और यहां पे डिटेक्टर है और व्हीटस्टोन ब्रिज को बैलेंस करेंगे। यहां पे आर टू रेजिस्टेंस पे हम अटैच करेंगे कंडक्टिविटी सेल। आर वन इज अ वेरिएबल रेजिस्टेंस, R3 and R4 are the fixed resistance and this is the detector. Okay, so R2 का value कैसे find करेंगे? जब Wheatstone bridge balance हो जाएगा, that time R1 into R4 upon R3, that will give you the value of R2. ठीक है, समझ में आ गया? तो determination of cell constant करने के लिए हम use करते हैं conductivity cell, जिसका सेल कांस्टेंट फाइंड करना है। यूज स्टैंडर्ड पोटेशियम क्लोराइड, स्टैंडर्ड 0.1 मोलर पोटेशियम क्लोराइड सॉल्यूशन फॉर विच कंडक्टिविटी के is already known. हम एक स्टैंडर्ड पोटेशियम क्लोराइड सोल्यूशन यूज कर रहे हैं जिसका कंडक्टिविटी ऑलरेडी नोन है, हमें पता है उसको। ठीक है, एंड कनेक्ट दिस सेल टू Wheatstone bridge then find the resistance
देन फाइंड ऑब्जर्व्ड रेजिस्टेंस. ठीक है, ऑब्जर्व्ड रेजिस्टेंस आर टू फाइंड हो गया. अब हम क्या करेंगे, के इज इक्वल टू वन अपॉन आर इंटू सेल कॉन्स्टेंट. तो सेल कॉन्स्टेंट विल बी इक्वल टू कंडक्टिविटी के इंटू आर. आर कहां से आया, फ्रॉम व्हीट स्टोन ब्रिज. के कहां से आया, already known for 0.1 molar potassium chloride. So ye conductivity k already known hai and r humne Wheatstone bridge se find kar liya aur iska jo product aaya usse hame kya mil gaya, cell constant. Clear? Now second step, determination of conductivity of any electrolyte. K is equal to conductance into cell constant. और कंडक्टिविटी के इज इक्वल टू इनवर्स ऑफ रेजिस्टेंस इनटू सेल कांस्टेंट. राइट, सेल कांस्टेंट ऑलरेडी नोन फ्रॉम एक्सपेरिमेंट. अभी जो प्रीवियस एक्सपेरिमेंट हमने किया था, दिस एक्सपेरिमेंट जिसमें हमने इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के अंदर फिल किया था 0.1 मोलर पोटेशियम क्लोराइड, 0.1 मोलर पोटेशियम क्लोराइड फिल किया था, इसका कंडक्टिविटी के ऑलरेडी हमें पता था और व्हीटस्टोन ब्रिज को बैलेंस करके हमने उसका रेजिस्टेंस फाइंड कर लिया. रेजिस्टेंस को कंडक्टिविटी से क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो हमें मिल गया सेल कॉन्स्टेंट. तो एक्सपेरिमेंटली हमने सेल कॉन्स्टेंट फाइंड कर लिया. राइट, नाउ व्हाट हैपेंस that we'll use the Wheatstone bridge again. And fill conductivity cell. Fill conductivity cell with sample electrolyte. जैसे 0.01 मोलर सोडियम क्लोराइड, ऐसा कुछ भी फिल कर दिया जिसके लिए आपको कंडक्टिविटी फाइंड करना है, वो आपने अंदर फिल कर दिया. देन कनेक्ट कंडक्टिविटी सेल, देन कंडक्टिविटी सेल टू द Wheatstone bridge and balance it. यहां R2 की जगह पे आपका अटैच है कंडक्टिविटी सेल. R1 एक वेरिएबल रेजिस्टेंस है जिसको वेरी करके आप इस ब्रिज को बैलेंस करोगे. ठीक है, और इस ब्रिज को आपने बैलेंस किया, R2 अपॉन R1 इज इक्वल टू R4 अपॉन R3. राइट, R4 और R3 तो यहां पे फिक्स रेजिस्टेंस है. R1 को वेरी करके आपने व्हीटस्टोन ब्रिज को बैलेंस किया. तो बैलेंस करने के बाद, सो देन कनेक्ट द कंडक्टिविटी सेल टू द व्हीटस्टोन ब्रिज एंड देन बैलेंस इट. फ्रॉम दैट फाइंड ऑब्जर्व्ड
रेजिस्टेंस. सो कंडक्टिविटी के ऑफ सैंपल 0.01 मोलर सोडियम क्लोराइड और पोटेशियम क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिसका भी कंडक्टिविटी के फाइंड करना है, इज इक्वल टू इनवर्स ऑफ ऑब्जर्व्ड रेजिस्टेंस इनटू सेल कांस्टेंट. सेल कांस्टेंट आपने प्रीवियस एक्सपेरिमेंट में फाइंड कर लिया था और इस एक्सपेरिमेंट में आपने सैंपल का रेजिस्टेंस फाइंड कर लिया. इनवर्स ऑफ रेजिस्टेंस इनटू सेल कांस्टेंट विल गिव यू द वैल्यू ऑफ कंडक्टिविटी के, राइट. सो दैट्स अबाउट इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस. होप दिस थिंग्स आर क्लियर. ये नोट्स आप एक बार पूरा वीडियो दोबारा देख लो और जहां मैंने स्टेटमेंट्स दिए हैं अकॉर्डिंगली यू जस्ट मेक द नोट्स, राइट. दिस विल बी रिक्वायर्ड. तो अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ, resistance is directly proportional to the length of the conductor and inversely proportional to the area of cross section. So resistance is equal to resistivity into L upon A. resistivity kya hai? Agar 1 centimeter cube ka conductor hai to uski length bhi unit centimeter hogi aur uska area of cross section bhi 1 centimeter square hoga. So length 1 centimeter, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन 1 सेंटीमीटर स्क्वायर. अब जो भी रेजिस्टेंस ऑब्जर्व होगा दैट विल बी कॉल्ड एज स्पेसिफिक रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी. कंडक्टेंस के इनवर्स को हम बोलते हैं रेजिस्टेंस के इनवर्स को हम बोलते हैं कंडक्टेंस. रेजिस्टेंस का मतलब डिफिकल्टी इन द फ्लो ऑफ करंट, कंडक्टेंस का मतलब ईज ऑफ फ्लो ऑफ करंट, राइट. रेजिस्टेंस इज रेजिस्टिविटी इन टू एल अपॉन ए. तो ये हो जाएगा कंडक्टिविटी, कंडक्टेंस इज इक्वल टू इनवर्स ऑफ रेजिस्टिविटी इनटू ए अपॉन एल. क्लियर. सो इनवर्स ऑफ रेजिस्टिविटी इज कॉल्ड कंडक्टिविटी के. कंडक्टिविटी के का मतलब है अगर दो इलेक्ट्रोड्स के का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन 1 सेंटीमीटर स्क्वायर है और उनके बीच का डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन 1 सेंटीमीटर है, तो जो भी रेजिस्टेंस ऑब्जर्व होगा उसके इनवर्स को हम बोल देंगे कंडक्टिविटी के. ठीक है. और दूसरे वर्ड्स में कंडक्टिविटी के का मतलब होता है यूनिट वॉल्यूम ऑफ इलेक्ट्रोलाइट का जो भी कंडक्टेंस है. यहां वॉल्यूम फिक्स है, यूनिट वॉल्यूम. इलेक्ट्रोलाइट की क्वांटिटी आप चेंज कर सकते हो. इसका मतलब सोडियम क्लोराइड का हम कंडक्टिविटी डिफाइन नहीं कर सकते. हमें कॉन्सेंट्रेशन दिया होना चाहिए. सोडियम क्लोराइड की कंडक्टिविटी मीनिंगलेस है. 0.1 मोलर सोडियम क्लोराइड की कंडक्टिविटी फाइंड हो सकती है क्योंकि आपको वहां पे वॉल्यूम भी पता है और वहां पे उसका अमाउंट भी पता है. तो ये लाइन बहुत अच्छे से दिमाग में छाप लेना अच्छे से. यूनिट वॉल्यूम इलेक्ट्रोलाइट का जो कंडक्टेंस ऑब्जर्व होता है उसे कहते हैं कंडक्टिविटी के. कंडक्टिविटी के को मेजर करने के लिए पहले हमें दो प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है. प्रॉब्लम नंबर 1, हाउ टू कनेक्ट द इलेक्ट्रोलाइट इन द सर्किट इन द व्हीटस्टोन ब्रिज. एंड सेकंड थिंग, व्हेन यू पास द करंट द केमिकल चेंजेस विल बी प्रोड्यूस्ड. ड्यू टू दीज केमिकल चेंजेस बीइंग प्रोड्यूस्ड द कंडक्टेंस विल कीप ऑन चेंजिंग, द रेजिस्टेंस विल कीप ऑन चेंजिंग. यू विल नॉट बी एबल टू बैलेंस द व्हीटस्टोन ब्रिज. प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन हमने क्या किए, टू कनेक्ट इट टू द व्हीटस्टोन ब्रिज वी आर यूजिंग द कंडक्टिविटी सेल. प्रॉब्लम 1 सॉल्व. प्रॉब्लम 2, रादर देन यूजिंग द डीसी करंट वी आर यूजिंग द एसी करंट, राइट. सो केमिकल चेंजेस कैन बी अवॉइडेड. नाउ यू विल गेट द आर फ्रॉम द व्हीटस्टोन ब्रिज, बट बिफोर दैट यू नीड अ सेल कॉन्स्टेंट. तो सेल कॉन्स्टेंट फाइंड करने के लिए हम यूज करेंगे एक कंडक्टिविटी सेल जिसका सेल कॉन्स्टेंट हमें फाइंड करना है. क्लियर. नंबर 2 पॉइंट, जिसका कंडक्टिविटी का रेजिस्टेंस हमें फाइंड करना है उसके अंदर हम
उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट फिल करेंगे 0.1 मोलर पोटेशियम क्लोराइड या कोई भी ऐसा इलेक्ट्रोलाइट जिसका हमें कंडक्टिविटी के ऑलरेडी नोन है, ठीक है। तो कंडक्टिविटी के इज ऑलरेडी नोन और उस सेल को व्हीटस्टोन ब्रिज से कनेक्ट करके फाइंड करेंगे रेजिस्टेंस, तो कंडक्टिविटी इनटू रेजिस्टेंस से मिल जाएगा सेल कांस्टेंट। अब स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को बाहर निकालो और जो सैंपल सॉल्यूशन है उसको फिल कर दो, जिसका कंडक्टिविटी आपको एक्चुअली फाइंड करना है वो फिल कर दो, जैसे सोडियम क्लोराइड फिल कर, और सोडियम क्लोराइड फिल करके 0.1 मोलर 0.2 मोलर फिर वापस व्हीटस्टोन ब्रिज को बैलेंस करो। व्हीटस्टोन ब्रिज को बैलेंस करके मिलेगा रेजिस्टेंस और सेल कांस्टेंट आपने फर्स्ट स्टेप में पोटेशियम क्लोराइड यूज करके ऑलरेडी फाइंड कर लिया था, इसका मतलब ये सेल के ऊपर ऑलरेडी प्रिंटेड है। तो अब हमारा काम कितना आसान हो गया। मैं आपको फिर से बोलता हूं कि अब मुझे HCl का कंडक्टिविटी पता करना है 0.1 मोलर, 0.1 मोलर HCl का कंडक्टिविटी फाइंड करना है। कैसे करूंगा? अब मुझे ज्यादा मेहनत नहीं करनी है, आई टेक द कंडक्टिविटी सेल, सेल कॉन्स्टेंट उसके ऊपर ऑलरेडी प्रिंटेड है, आई जस्ट फिल द 0.1 मोलर HCl इन द सोल्यूशन इन द कंडक्टिविटी सेल, बैलेंस द व्हीटस्टोन ब्रिज, फाइंड द वैल्यू ऑफ आर, इट इज ऑलरेडी प्रिंटेड। तो इनवर्स ऑफ रेजिस्टेंस इन टू सेल कॉन्स्टेंट, इससे आपको मिल जाएगा कंडक्टिविटी ऑफ द सेल। होप द कंसेप्ट इज क्लियर। ये कंसेप्चुअल टॉपिक है, डोंट जस्ट मगर, ट्राई टू अंडरस्टैंड इट, क्योंकि ये टॉपिक का ऑलमोस्ट 1/4 पार्ट कंप्लीट हुआ है। अभी नेक्स्ट सेक्शन में हमें डिस्कस करना है इफेक्ट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन, टाइप्स ऑफ कंडक्टेंस, एक तो हुआ जनरल कंडक्टेंस जी, दूसरा मैंने अभी आपको बताया कंडक्टिविटी के, थर्ड आएगा मोलर कंडक्टेंस और फोर्थ आएगा इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, फिफ्थ आएगा लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस, सिक्स्थ आएगा लिमिटिंग इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, एंड देन डिपेंडेंस ऑफ कॉन्सेंट्रेशन ऑन मोलर कंडक्टेंस, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस एंड कंडक्टिविटी के, एंड देन वी विल गो फॉर कॉलरॉश लॉ। तो वहां तक जाने से पहले आपके दिमाग में कंडक्टिविटी कैसे फाइंड करते हैं, कंडक्टिविटी क्या होती है, कप्पा के का वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं, ये बहुत क्लियर होना चाहिए। इस पूरे डिस्कशन के बाद आपको बहुत प्रिसाइसली दिमाग में बैठ जाना चाहिए, कंडक्टिविटी इज ऑब्जर्व्ड कंडक्टेंस, ऑब्जर्व्ड कंडक्टेंस ऑफ यूनिट वॉल्यूम ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, राइट। सो दैट्स अबाउट द इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस पार्ट 1।